ओके फ्रेंड्स, तो अंधेरा हो चुका है और देखिए कौन सी बाइक है, कावासाकी। मुझे किसी लोगों समझ में नहीं आ रहा। 1000 सीसी की बाइक है ये, और 1000 वही 1000 सीसी, 1000 सीसी पावर है। और आप इसका हेडलाइट देख लीजिए। ओ माय गॉड, क्या लुक है इसका। ये देखिए, एकदम ध्यान से आप देखिए, मज़े से देखिए। और टायर है इसमें, ब्रेकिंग सिस्टम देखिए इसका। ब्रेकिंग आई थिंक सो, मुझे इसमें एबीएस नहीं दिख रहा किधर। एबीएस और डबल, हाँ एबीएस ये साइड है, सॉरी एबीएस है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे एबीएस है लिखा हुआ है। क्या हेडलाइट है यार इसके, जो अंदर दिखे एलईडी आपको दिख रहा होगा, रिफ्लेक्ट आपको दिखा। यस, और इंजन की ओर आते हैं। इंजन देखिए, और ये कितना है, 4 सिलेंडर की बाइक है। ये देखिए यहाँ पे इसका एग्जॉस्ट। ओह नाइस। तो मैं बताऊंगा नहीं ये बाइक कहाँ की है, आप जान लीजिए। वाह, ये दबता है, मतलब केटीएम जैसे ही कुछ, लेकिन किलोमीटर। ये देखिए इसका डबल डिस्प्ले। ओह अच्छा बजता है, नाइस। और क्या कहना है इसके गाड़ी के बारे में। गाड़ी का लुक भारी है, कलर सही है। ये देखिए क्लच, ये एडजस्ट भी कर सकते हैं आप। 1 2 3 4 यहाँ पे नंबर दिए हुए हैं, आपको भी दिख नहीं रहा होगा फ्लैश के वजह से। ये देखिए सेल्फ स्टार्ट, और यहाँ पे और कुछ हॉर्न है, सिग्नल्स है, अपर डिपर लाइट है। और गाड़ी का की देखिए कहाँ पे लगता है, सबसे छोटा। नाइस सर, कूल। और इसका बाद में वीडियो निकाल दो पहले तो। क्या कर रहे थे? मैं ऐसी वीडियो निकाल रहा हूँ, बता रहा हूँ लोगों को कैसा गाड़ी है, पावरफुल। इसका बेली देखिए, बेली कैसा है, क्या बोलते, कूल बाइक, पावरफुल बेली। गियर सिस्टम देखिए, यहाँ पे गियर सिस्टम है। और अंदर है इसके कार्बोरेटर्स। यहाँ पे वो जो दिख रहा है वो गाड़ी हीटिंग का है, आई थिंक सो। हाँ हीट होता है वो बताता है। चैन है इसमें। ओके, डबल एग्जॉस्ट रखने वाला, डबल एग्जॉस्ट रखने वाला। ब्रेकिंग एबीएस देखिए, ब्रेक नीचे इसका छुपा हुआ। सस्पेंशन अंदर है, ये देखिए, कूल। मस्त। मुझे लगता है ये सर से मिलना पड़ेगा बहुत। मिलते हैं क्या सबसे? शादीशुदा है क्या ये सर जिनकी बाइक है? तो वाह, वो सर तो एकदम बाइक के दीवाने हैं। कूल। बस इतना ही आपको दिखाना था, और कुछ मुझे नहीं बताना नहीं आपको। क्या देख रहे हो आप लोग अभी के लिए, बस इतना ही। कावासाकी, ये लोगों नहीं समझ पा रहा हूँ मैं, लोगों क्या है। जेड है आई थिंक सो, Z1000 है कि क्या है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना ये क्या है।